बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेबे कमिब थंडा बढ़िब कुहुड़ी आज कमिब शीत तेबे कलबल करिब कुहुड़ी पश्चिमा झड़ प्रभाव में विभिन्न स्थान में 2 ରୁ 4 डिग्री बढ़िब रातिर तापमात्रा तेज जाना डिटेल्स इनफर्मेशन पाणीपाग को नहीं ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांगसाथी मानक भिडटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपने आमर ये चैनल नुआ ही भिड देखुं पूर्व केवे सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखि था तेज आज रात शीत कम पश्चिमा झड़ प्रभाव में राज्यर विभिन्न स्थान में रातिर तापमात्रा 2 ରୁ 4 डिग्री सेल्सियस बढ़ एथि पारद उपरमा हेब बोली पाणीपाग विभाग आकलन करिछि। तेज आज रात उपकूल ओडिशार अधिकांश स्थान में रातिर तापमात्रा 10 ରୁ 11 डिग्री ऊपर रहीपे। पुरी गोपालपुर भद्रक में 13 ରୁ 14 डिग्री रही पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान करिछि। सेहीपरि आसंता काली 21 तारिख जाए पूरा ओडिशा रे पारद उपरमा हेब अधिकांश स्थान में रातिर तापमात्रा 12 ରୁ 15 डिग्री रहीपे बोली पाणीपाग विभाग पक्षरु कहुଯାଇଛି। जे उदयगिरी सबुठारु ठंडा स्थान पालटिथिबा बेले लोके प्रचंड शीत थरी एठार रातिर तापमात्रा 2.5 डिग्री रही है। फुलबाणी में 5.5 राउरकेला में 6.6 झारसुगुड़ा में 6.7 किरई और बलांगीर में 8.2 अनुगुल में 8.6 डिग्री रेकर्ड होता। सेपट हाड़भंगा शीत थरुछि बालीगुड़ा सहर कृषि श्रमिक व्यवसायी कार्यक्षेत्र होउछि बाधाप्राप्त। तेज समग्र बालीगुड़ा उपरखंड में दिनकू दिन ठंडा वृद्धि पाइबार लगी कमिबार ना धरुनी दिन हेउ कि राति जाड़े थरुछि समग्र अंचल। दिन राति पिलाठू बुढ़ा जाए निआ लगे पाखे बसी रोथुवा देखा मिलूँ। गत किछि दिन धरी पारद तलमुआ होता बेले राति प्रबल मात्रा ठंडा पड़ुवा एवं सकाळ समय केतेक स्थान में घन कुहुड़ी लगी रोचे। एपरिक सकाळ जहाँकि दिन 10टा पर्यंत कुहुड़ी ठंडा लगी रोथुवा साधारण जनजीवन उपर प्रभाव पकाउछि। ठंडा पवन सहित शीतर प्रकोप जो लोके घर बाहर को बाहर असुविधा अनुभव करुछन्ते। शीत बढ़िया सहित गाँ गंडा और सहर अंचल में संध्या होगले सुनसान देखा जाउछि। एपटे श्रमिक चाषी छात्र छात्री और व्यवसायी माने शीत पई कार्य क्षेत्र में बाधाप्राप्त होता बेले दिन तमाम विभिन्न शीत वस्त्र परिधान करुवा परिलक्षित होउछि। विशेषकर ग्रामांचल हेउ कि सहर और बजार केतेक स्थान में लोके निआ लगाई शीत को मुकाबला करुवा दृश्य देखा मिलूँ। शीत पई लोकंक स्वास्थ्य उपर प्रभाव पड़ुछि। वृद्ध शिशु और रोगिणा व्यक्ति माने सर्दी खास ज्वर में पीड़ित होता अनुमान करा जाउछि। समग्र बालीगुड़ा टाउन समेत तुमुड़ीबंध कोटगड़ करनुआगा दारिंगबाड़ी राइकिया घु उदयगिरी टिकाबाली चक्कापाद ब्लॉक अंचल प्रभृति अभ्यंतरण अंचल में घन कुहुड़ी सहित प्रबल शीत अनुभूत होउछि। काठ कोईला पनीपरिया खाली पत्र बिक्री करी दैनंदिन गुजराण मेटाउथुवा लोकों कथा कहले न सरे। पाणीपाग विभाग सूचना अनुसार आसंता किछि दिन पर्यंत शीतर प्रभाव जारी रहिबार संभावना रही। यहाकू दृष्टि रखी जिला प्रशासन पक्षरु गरीब और असहाय लोकों कंबल बंटन करने को साधारण दाबी होउछि। एही घन कुहुड़ी और प्रबल शीत को उपभोग करने को राज्य तथा राज्य बाहर पर्यटकों सुओ छुटिया देखा मिलूँ। सेपटे पाणीपागर आकलन पश्चिमा झड़ प्रभाव में राज्य में कमिब शीत आगक होइपारे वर्षा एने सूचना देछि भारतीय पाणीपाग विभाग IMD।